ठंडा ठंडा मीठा मीठा आइसक्रीम आ गया है। ठंडा ठंडा मीठा मीठा आइसक्रीम, बड़ा मजा आएगा खाने में। अब चलता हूँ उस लड़के को डरा कर उससे आइसक्रीम अरे वो बंदर कहाँ से आ गया? लड़का, चल मुझे 10 आइसक्रीम निकाल कर दे दे। पैसा तो सब आइसक्रीम दूंगा, ये फ्री का आइसक्रीम नहीं है। आइसक्रीम जल्दी दे, नहीं तो मैं तुझे काट लूंगा। नहीं नहीं, काटना मत, ये लो आइसक्रीम।